Ravina. So all the Ladke वेलकम टू नेहास पैराडाइज। आप सभी को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नया साल आप सभी के लिए बहुत अच्छा रहे। 2026 में हम सब वो सारे गोल अचीव कर लें जो हम चाहते हैं। तो नया साल तो आ गया, लेकिन पुराने साल की यादें अभी तक हैं। जूस वूस पिला दो। गन्ने का तो है नहीं, किसका रखे? गाजर का रखे शायद। हाँ, कोस्टा, सबवे, बीकानेरी। अगर आप सभी बांके बिहारी के भक्त हैं तो समझ गए होंगे कि मैं जा रही हूँ वृंदावन। और वृंदावन कट पर ये रुकने की जगह है, सबवे वगैरह है। यहाँ पर हम लोग रुके थे थोड़ी देर के लिए। उसके बाद हम चल दिए हैं बांके बिहारी। बांके बिहारी का दर्शन करेंगे और दर्शन करने के बाद हमें अटेंड करनी है एक शादी, जो कि मेरे बुआ के बेटे की है, मेरे भाई की शादी है। वो अटेंड करने जाना है हमें आगरा। उससे पहले हमने सोचा कि जो शादी है उसमें जाने से पहले सुबह हम लोग जल्दी निकल लिए और बांके बिहारी जी के दर्शन कर लेंगे। वहीं से हम लोग निकल जाएंगे शादी के लिए। अब आ गए हम वृंदावन। वृंदावन में हमने गाड़ी पार्क कर ली है। बंदे सीधे मेरे ऊपर ही अटैक करेंगे चलते उसमें। वृंदावन में जो बांके बिहारी तो है ही हमारे फेमस, लेकिन यहाँ के बंदर भी बहुत ज़्यादा फेमस है। चलती गाड़ी में भी अटैक कर सकते हैं ऐसा मेरे पति का मानना था। उन्होंने कहा मोबाइल उठा के रख दो, बाई चांस बंदर ने अगर झपट्टा मार दिया तो। कई महीनों बाद बांके बिहारी जी ने हमें बुलाया है। भीड़ बिल्कुल नहीं थी, ये देखिए बिल्कुल मंदिर के सामने हैं हम लोग। अंदर की भीड़ होगी ना, वो खाली अंदर गए तो मंदिर में थोड़ी बहुत तो भीड़ होती ही होती है, लेकिन बाहर जो लाइन लंबी लगती है वो नहीं थी। तो बड़ी आसानी से हम लोग मंदिर तक पहुंच गए थे, हमें टाइम नहीं लगा। मंदिर में दर्शन कर लिए। वहां पर इतना टाइम नहीं था कि मैं वहां पे वीडियो बनाती, क्योंकि अच्छी खासी भीड़ अंदर मंदिर में तो थी लेकिन बाहर नहीं थी। वहाँ से निकल के आए, हमने मार्केट से थोड़ा और सामान लिया। और मैं जब भी बांके बिहारी आती तो कुछ ना कुछ सामान तो ले लेती हूँ। उसके बाद हम लोग वहाँ से बाहर निकल आए। ये एक शॉप थी कचौड़ी वाले की, वहाँ पर हम लोग बैठ गए। मैं बैठी ही थी तभी अचानक से मुझे आवाज़ सुनाई दी। पीछे से आवाज़ आई कि हमें भी ब्लॉग में ले लो। तो मैं कहूँ कौन है भाई जिसको मैं ब्लॉग में ले लूँ। और जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मैं देखकर दंग रह गई। मुझे वहाँ पर मिले मेरी दीदी और जीजा जी, बुआ और उनकी जीजा जी की जो मम्मी थी, वो सब लोग, उनकी फैमिली मुझे ये सही है। हम तो सोचे थे सुबह ही निकल लिए। आ जाओ, ऊपर आओ। हम जब दर्शन करके आ गए थे तब वो लोग वहाँ पहुँचे थे, हालांकि निकले वो हमसे पहले से थे और उनको थोड़ा टाइम लगा। और अब हम पहुँच गए हैं जहाँ पर हमें मेन जाना था, आगरा। और ये मेरे भाई की शादी हो रही है। दोपहर में ही शादी हुई थी और शाम को रिसेप्शन पार्टी थी। तो हम सब लोग वहाँ पहुँच गए थे और जो फेरे वगैरह पड़े थे वो दिन में ही पड़े थे। और साथ में जो है पार्टी भी चल रही थी, यानी कि खाना नाश्ता भी चल रहा था और इधर फेरे भी पड़ रहे थे। तो ये शादी बहुत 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 अच्छी रही थी। इसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा था। वीडियो मेरा 2 वीडियो में आपको ये पूरी शादी दिखाई दे पाएगी, क्योंकि लेंथी वीडियो हो जाते हैं, उसके लिए मुझे 2 वीडियो बनाने पड़े थे। इस शादी की खासियत ये थी कि ये दिन में थी और दिन में जहाँ इधर मंत्र वगैरह पढ़े जा रहे थे, वहीं पर म्यूज़िक सिस्टम को ना बजाकर संतूर वादक आए हुए थे, वो बजा रहे थे। और बहुत ही अच्छी उनकी धुन थी, जो कि सुनने में बहुत ज़्यादा खुशी सी एक फील होती है ना, एकदम से वो अच्छा लग रहा था। सब कुछ एकदम नया सा लग रहा था, जैसा कि और शादी
पता चलेगा तुमने खाना खाया है। इधर अब वरमाला पड़ गई है और दोनों ही दूल्हा दुल्हन बहुत सुंदर लग रहे थे। मतलब इनकी जोड़ी बहुत ही प्यारी लग रही थी और जो दुल्हन थी वो बहुत ही क्यूट थी। अपना दूल्हा तो अच्छा है ही, भाई तो मेरा अच्छा है ही, लेकिन दुल्हन भी बड़ी प्यारी सी थी। तरीके से फेरे पड़ गए और फेरे पड़ने के बाद वरमाला भी पड़ गई। यहाँ पर फेरे पहले पड़े थे, वरमाला बाद में पड़ी थी और उसके बाद दूल्हा दुल्हन के संग फ़ोटो सेशन जो होता है वो भी हुआ और इनकी जो फ़ोटो वगैरह खींची जाएंगी वो भी सब हो जाएगा। इधर हम लोग जो थे वो एंजॉय भी कर रहे थे, नाश्ता खाना वगैरह भी अपना खा रहे थे, बातें बातें कर रहे थे, सब लोग मिले ही थे। और इस बार क्या रहा है कि मतलब मेरे घर में बहुत सारी शादियाँ लगभग एक संग ही होगी, मतलब दो मेरे भाई की यहाँ शादी होगी, एक और शादी मैंने अटेंड की थी वो मेरी भाभी के घर में थी। तो ये शादी जो है वो इस सीज़न की यानी कि 2025 की और इस सीज़न की लास्ट शादी है हमारे घर में। इसके बाद 2026 में देखते हैं किसी की शादी अगर होगी तो फिर हम लोग फिर से एंजॉय करेंगे और अच्छा लगता है सब लोग जब मिलते हैं इकट्ठे होते हैं। अब दूल्हा दुल्हन जो है वो चेंज के लिए चले गए हैं, यानी कि अब रिसेप्शन जो रात में होना है उसके लिए वो तैयार होंगे। और उस बीच में भात चढ़ाया जा रहा था, उसका वेट किया जा रहा था। मतलब ये सब कुछ होते होते शाम हो गई थी और फिर शाम के टाइम पर भात पहनाया गया और ये इस तरह से थोड़ी सी रात हो ही गई थी। और डेकोरेशन देखिए, मतलब मुझे यहाँ की ये वाली डेकोरेशन बहुत अच्छी लगी। ये जो आजकल चलने लगा ना झरोखा वाला सिस्टम, वो झरोखा वाली जो डेकोरेशन होती है वो मुझे बहुत पसंद है। ये पूरा ही पूरा जो होटल था वो बहुत अच्छे तरीके से डेकोरेट किया गया था। इसमें मेरे जो फेवरेट झरोखा है वो भी बहुत ज़्यादा थे, तो मुझे कुछ चीज़ें अलग से अट्रैक्ट करती हैं। तो इस वक्त यहाँ पर भात पहनाया गया, उसके बाद फिर रिसेप्शन के लिए जिनको तैयार होना था वो गए, मैं तो हो चुकी थी। और ये देखिए अब हम रिसेप्शन पार्टी अटेंड करेंगे। यहाँ पर रिसेप्शन पार्टी हो रही है और हम लोग बस वेट कर रहे हैं दूल्हा और दुल्हन का। अब है Ravina. So all the लड़के वाले and all the लड़की वाले get ready guys, क्योंकि आज की शाम के ब्यूटीफुल कपल सेंटर ऑफ अट्रैक्शन हमारे बीच में एंटर होने जा रहे हैं। So come on everybody, make some noise.
दूल्हा दुल्हन आ गए थे और एक बहुत ही शानदार रिसेप्शन पार्टी थी जो कि एक अच्छी खासी बड़ी जगह में थी और डेकोरेशन तो बहुत ही अच्छा था और प्रेजेंटेशन जो थी वो बढ़िया थी। और साथ में इस पार्टी की खासियत ये थी कि यहाँ पर म्यूजिक सिस्टम वैसे ना बजाकर एक बैंड हायर किया था जिसने बहुत सुंदर सुंदर सॉन्ग गाए थे। वो पूरी पार्टी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय करिए इस आगे के प्रोग्राम को। बाय बाय। एक बार फिर से तहे दिल से स्वागत और जितने भी खूबसूरत मेहमान हमारे बीच में आए हुए हैं इस खूबसूरत सी शाम को बहुत कम बनाए हैं और जिनको ऐसा बनाया है वो आज हमारी इस महफिल